दोस्तों यहाँ पे एक ये वॉशिंग मशीन है और आप देख रहे हैं कि ये आवाज़ कर रही है। अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो देखिए दोस्तों, बहुत सिंपल, इसको ओपन करना है। जब आप ओपन करेंगे तो इसमें ब्रेक लग जाएगा। सिंपली आपको कपड़ों को बैलेंस कर देना है, केवल आपको कपड़ों को बैलेंस कर देना है। आप कपड़ों को बैलेंस कर देंगे तो ये जो आवाज़ है ये कंट्रोल में आ जाएगी। अब देखिए दोबारा से ये मशीन स्टार्ट होगी। रीस्टार्ट में करीब ये 20 सेकंड का टाइम लेगी। तो अभी देखिए बिल्कुल स्मूथली ये मशीन हमारी चलने लगी। तो जब कभी भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है कि मशीन का टब ज़्यादा घूम रहा है, ज़्यादा लड़ रहा है और साइडों में डिसबैलेंस हो रहा है, तो आप इसको सिंपली कपड़ों को बैलेंस कीजिए। इसका ढक्कन ओपन कीजिए, कपड़ों को बैलेंस कीजिए, तो ये आवाज़ आना बंद हो जाएगी। इसी के साथ साथ थोड़ा नीचे का भी ध्यान रखिए, ये मशीन बैलेंस होना चाहिए। अगर मशीन ये आपके हिलाने से हिल डुल रही है तो भी इसमें आवाज़ आने का खतरा है, आवाज़ आ सकती है। तो इसके लिए यहाँ पे बहुत सिंपल सा एक ये एडजस्टेबल लेग इसका दिया है। इसको आप एडजस्ट करके और मशीन को बैलेंस कर सकते हैं। तो मशीन जो भी थोड़ा सा हिल रही थी, ये इसका हिलना रुक जाएगा। इसी तरीके से जिस ज़मीन पर ये मशीन रखी है वो भी प्रॉपरली बैलेंस होना चाहिए। तो आसानी से आप ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं।